सर्दी खांसी के लिए डॉक्टर नहीं, ये 6 मैजिक हैक्स ही काफ़ी हैं। रात में खांसी सताए, भुनी अदरक मुंह में रखकर सो जाओ। बलगम वाली खांसी, तुलसी, अदरक और काली मिर्च की चाय पियो। नाक बंद है, गर्म भाप लो, उसमें पुदीना या विक्स डालो। गले में दर्द या खराश, गुनगुना पानी, हल्दी या नमक से गरारे करो। सूखी खांसी, शहद में थोड़ा अदरक रस मिलाकर दिन में 2-3 बार चाटो। पानी में नींबू इम्यूनिटी और बढ़ाओ, शहद सुबह जरूर पिएं। गुनगुना पानी, नींबू, शहद।